Dear student, I am Professor C.P. Singh. In last lecture, I have discussed basement and deck. That was in second unit. In this lecture, I shall discuss agency, it is in third unit. What is agency? In Contract Act, agency has not been defined. Section 182 defines the definition of agent and principal, and relation between agent and principal is called agency. What is agent? A person implied to do any act for another represent another in dealing with third person is called an agent. In simple words, an agent is a person who acts on behalf of some other person. कहने का मतलब यह है जो किसी और का काम करने के लिए या किसी और को represent करने के लिए नियुक्त किया जाता है वो agent कहलाता है. जो इंप्लाय करता है, जिसको वो रिप्रेजेंट करता है, जो नियुक्त करता है, वो प्रिंसिपल होता है. अ पर्सन फॉर सम सच हुम सच एक्ट इज डन आर हु इज सो रिप्रेजेंटेड इज कॉल्ड अ प्रिंसिपल. इन सिंपल वर्ड, द प्रिंसिपल इज अ पर्सन ऑन हुम बिहाफ द एजेंट एक्ट. The relationship between an agent and principal is called agency, which may be created by express or implied agreement. For example, A appointed B to purchase 100 bags of rice on his behalf. A ने B को अपने लिए 100 बोरा चावल खरीदने के लिए नियुक्त किया है. In this case, A is the principal, इन्हें नियुक्त किया अभी को, B agent है, और A और B के बीच जो relation है, वो agency का. It may be noted that definition given in section 182 is very wide. According to this definition, a servant, a casual employee, and even a boy engaged in polish, the shoes, appears to be agent. लगता है कि एजेंट है यहां तक पॉलिश वाला भी, लेकिन बट लीगली स्पीकिंग दे आर नॉट एजेंट. तो एजेंट है नहीं. द मेन इम्फेसिस ऑफ द लीगल डेफिनेशन इज ऑन द पावर्स ऑफ द एजेंट टू रिप्रेजेंट हिज प्रिंसिपल इन डीलिंग विद थर्ड पर्सन. एजेंट जो है थर्ड पर्सन से डीलिंग में अपने प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट करता है. सर्वेंट पालिश वाला कैजुअल एम्प्लाई जो है रिप्रेजेंट नहीं करता है किसी को. द एजेंट ब्रिंग्स हिज प्रिंसिपल इनटू लीगल रिलेशनशिप विद थर्ड पर्सन. एजेंट जो है थर्ड पर्सन और प्रिंसिपल के भी लीगल रिलेशनशिप जो है क्रिएट करता है. दस एन एजेंट इज द कनेक्टिंग लिंक बिटवीन द प्रिंसिपल एंड थर्ड पर्सन. His function is to bring his principal into contractual relationship with third person. The connection with the legal concept of agency Justice Ramaswamy in Krishna vs. Ganpati Yaya 1955 has emphasized. In legal phraseology, every person who acts for another is not an agent. A domestic servant renders to his master a personal service.
another means our work in a shop, our factory, our mine, or may be implied upon his roads or way. In none of these capacities he is an agent and he is not acting for another in dealing with third person. What are the essentials of valid agency? First essential hai, there should be an agreement between the principal and agent. Principal or agent ke bhi agreement hona chahiye. According to this element, the agency must be created by the agreement between the principal and the agent. Thus, the principal must be, there must be an agreement by which a person is appointed to an agent by the other. The agreement may be expressed or implied. एग्रीमेंट जरूरी नहीं है कि एक्सप्रेस ही हो, रिटेन में भी हो सकता है, ओरल भी हो सकता है और बाय कंटैक्ट ऑफ द पार्टी के आधार पर भी हो सकता है. द एजेंट मस्ट एक्ट इन द रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी. एजेंसी वही होगी जहां पर एजेंट ने रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी में काम किया. सपोज कीजिए यदि हमने अपने लिए 100 टन चावल खरीदा है तो ये एजेंसी नहीं है क्योंकि हमने किसी और के लिए काम नहीं किया है. यही यदि जो है हमने मोहन के लिए, मोहन ने हमको 100 बोरी चावल खरीदने के लिए जो है 100 टन चावल खरीदने के लिए अपॉइंट किया हो तो ये जो है हम रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी में होंगे और वहां पर एजेंसी होगी. इट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट एसेंशियल एलिमेंट ऑफ वैलिड एजेंसी. The agent must act in representative capacity. He must represent his principal and act on his behalf. Moreover, the agent must have the power to create legal relationship of the principal with third person. If the agent acts in representative capacity and has power to bind the principal with third person, the relationship is that of agency. For example, A appointed B as an agent and authorized him to purchase certain goods for him. A ने B को अपना एजेंट अपॉइंट किया है और उसके लिए उसको अथराइज किया है उसके लिए कुछ चीजें खरीदे. B purchased the goods from C on credit on behalf of the principal. B जो एजेंट है उस C से अपने मालिक की ओर से उधार चीजें खरीदता है. In this case, the principal A is bound by the purchase made by B on the यानी व्यास. यहाँ पर A जो है B द्वारा C से जो चीजें खरीदी गई हैं उसका पेमेंट करने के लिए बाउंड है. थर्ड है the principal must be competent to contract. ये भी जो है बहुत इंपॉर्टेंट एसेंशियल है वैलिड एजेंसी का. the principal must be competent to enter into valid contract. he must be of sound mind. He had obtained the age of majority 18 years. Thus, a minor or a person of unsound mind can't appoint agent. Section 183 है. An appointment of an agent made by incompetent person is void. It will be noted that an agent acting on behalf of the incompetent principal will be personally liable for his acts to third persons with whom he contracts. यदि जो है किसी एजेंट ने जिसका प्रिंसिपल इनकॉम्पिटेंट है, अनसाउंड माइंड का है, माइनर है, तो उसके लिए जो है यदि वो कोई कॉन्ट्रैक्ट करता है तो उसके लिए एजेंट पर्सनली लायबल होगा, मालिक नहीं. ए अ माइनर अपॉइंटेड बाय बी एज एन एजेंट एंड ऑथराइज्ड हिम टू परचेज 50 एरिस्टोक्रेट ब्रीफकेस. एक माइनर ने बी को एजेंट अपॉइंट किया है और उससे कहा है 50 एरिस्टोक्रेट ब्रीफकेस खरीदे. अकॉर्डिंगली ए परचेज फंड 50 एरिस्टोक्रेट ब्रीफकेस ऑन क्रेडिट फ्रॉम सी ऑन बिहाफ ऑफ द हिज प्रिंसिपल. अकॉर्डिंगली जो एजेंट अपने मालिक के लिए 50 जो है एरिस्टोक्रेट खरीद लेता है. बट ए रिफ्यूज टू पे द प्राइस ऑफ ब्रीफकेस. प्रिंसिपल जो है ए जो है
पेमेंट करने से मना करता है। इन दिस केस एजेंट बी पर्सनली लायबल टू सी टू पे द प्राइस ऑफ द लीज। नेक्स्ट एसेंशियल है द एजेंट नीड नॉट बी कॉम्पिटेंट टू कंट्रैक्ट। सेक्शन 184 है एनी पर्सन मे बी एजेंट। जनरली एन एजेंट इनकर्स नो पर्सनल लायबिलिटी व्हाइल कॉन्ट्रैक्टिंग ऑन बिहाफ ऑफ द प्रिंसिपल। Therefore, it is not necessary that there should be competent to contract. Thus, any person may become an agent and he need not be competent to contract. Principal के लिए जरूरी है competent होना, लेकिन agent के लिए जो है नहीं है, क्योंकि agent की कोई personal liability नहीं होती है। agent के कार्य के लिए principal liability होता है third party के पास, इसलिए जो है agent के लिए जरूरी है नहीं है कि वो competent हो, साउंड माइंड का हो या माइनर। नो मेजर इवन अ माइनर कैन बी अपॉइंटेड एज एन एजेंट एंड प्रिंसिपल शैल बी बाउंड बाय द एक्ट्स ऑफ सच एन एजेंट। इट मे बी हाउएवर नोटेड दैट सच एन इनकॉम्पिटेंट एजेंट शैल नॉट बी लायबल टू द प्रिंसिपल। वो माइनर एजेंट या इनकॉम्पिटेंट एजेंट है तो प्रिंसिपल को इसकी लायबिलिटी नहीं होगी। द प्रिंसिपल कांट रिकवर एनी कंपनसेशन from any incompetent agent for losses caused by misconduct or unauthorized acts of such agent. ऐसे एजेंट को यदि अपॉइंट करते हैं अनऑथराइज अब माइनर एजेंट को तो उसके एक्ट के लिए जो है आप तो लायबल होंगे तो, लेकिन जो है वो आपके पास कोई एजेंट जो है लायबल नहीं होगा। इट इज देयर फॉर द इंटरेस्ट ऑफ द प्रिंसिपल टू अपॉइंट कॉम्पिटेंट पर्सन एज एजेंट। प्रिंसिपल के इंटरेस्ट में यही है कि वो कॉम्पिटेंट एजेंट जो है अपॉइंट करे। फॉर एग्जाम्पल ए अपॉइंटेड बी अ माइनर एजेंट टू परचे सर्टेन गुड फ्रॉम सी अ शॉपकीपर ऑन क्रेडिट। ए ने जो है एक माइनर एजेंट को सी एक दुकानदार है उससे सामान खरीदने के लिए उधार खरीदने के लिए अपॉइंट किया है। बी परचेज फ्रॉम सी सर्टेन गुड्स ऑन क्रेडिट ऑन बिहाफ ऑफ ए एंड ए पेड द प्राइस ऑफ सी। बी ने कुछ सामान खरीदा सी से उधार, ए ने उसका पेमेंट भी कर दिया, बाद किसी जो है दोबारा जो है उसने ए ने उसको कैश दे दिया खरीदने के लिए, लेकिन उसने जो है एजेंट ने उधार ही उससे खरीद लिया सी से, तो यहाँ जो सारा पैसा वो खा गया। तो ऐसी स्थिति में जो है एजेंट से ए जो है मालिक है एक पैसा नहीं रिकवर कर सकता है और सी से जो उधार खरीदा उसके प्रति वो लायबल। लास्ट सेंटेंस है द कंसीडरेशन इज नॉट नेसेसरी। प्रतिफल जो है जो एजेंसी है सेक्शन 185 है बिना उसके भी बिना कंसीडरेशन के भी क्रिएट हो सकती है, जरूरी नहीं है कि कंसीडरेशन हो। थैंक यू वेरी मच।